Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alameen, Ar Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Wa Nashhadu an la ilaha illallah, Wa Nashhadu anna Sayyidana wa Mawlana Muhammadan Abduhu wa Rasuluhu, Arsalahu ila an-nasi kaffatan bashiran wa nadhira. Amma ba'du fa inna khayral hadith kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرين جنت اور اس کی نعمتوں کا بیان ہو رہا تھا آج کی مجلس میں سب سے پہلے ہم آپ کے سامنے یہ رکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی جنت میں اپنے مومن بندوں کو کیا چیزیں بطور غذا کے نصیب فرمائے گا. دیکھیے اس سلسلے میں ایک بنیادی چیز ہے. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے وفاکہت مما یتخیرون ولحم طیر مما یشتہون, یعنی گویا انہیں جنتیوں کو حسب خواہش ہر قسم کی غذا ملے گی, جس چیز کی ان کی خواہش ہوگی اور جس قسم کی وہ غذا چاہیں گے اللہ تبارک و تعالی انہیں دے گا. کہ ولحم طیر مما یشتہون, اس چڑیے کا گوشت انہیں ملے گا کھانے کو جس کی وہ اشتہا خواہش کریں گے. وفاکہت مما یتخیرون, ایسا فاکہ ملے گا, ایسے پھل رہیں گے کہ مختلف قسم کے پھل ہیں, انہیں اختیار رہے گا کہ جس چیز کا انتخاب کرنا چاہیں, جس پھل کو لینا چاہیں وہ لے لیں. اسی طریقے سے گوشت میں ولحم طیر مما یشتہون, جس چیز کی ان کی خواہش ہوگی کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی. اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ جنتیوں کو جنت میں ان کے حسب خواہش اور ہر قسم کی غذا ملے گی, اور اس غذا کی خوبی یہ ہوگی کہ جنت میں جو انہیں غذائیں مل رہی ہیں, انہیں لذتیں حاصل ہو رہی ہیں, وہ کبھی ختم نہیں ہوگی. اس دنیا کے اندر یہ پھل ہمیں اس موسم میں ملا لیکن دوسرے موسم میں نہیں مل رہا ہے, اس موسم میں ہمیں گوشت کا زیادہ کھانا زیادہ مناسب ہے اور اس موسم میں زیادہ مناسب نہیں ہے, لیکن جنت کے اندر یہ چیز نہیں ہے. جو بھی چاہیں گے جس وقت چاہیں گے انہیں ہر وقت ملے گی اور وہ کبھی ختم نہیں ہوگی. جیسے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے مثل الجنت التی وعد المتقون, وہ جنت جس کا وعدہ متقیوں سے کیا گیا ہے, تجری من تحتها الانہار, اس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی, اکلها دائم, ان کا وہ کھانا وہ میوہ دائمی اور ہمیشگی کا ہوگا, وظلها اور ہمیشہ وہ سایہ رہے گا, تلک عقب الذین اتقوا, یہ ان لوگوں کا انجام ہے جو لوگ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہے. البتہ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر کیے ہیں ان کا انجام کیا ملے گا, آگ ہے, اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. جنتیوں کو جنت میں جو پانی ملے گا, جو شربت ان کو پینے کے لیے ملے گی, اس میں تو کبھی زنجبیل کی ملاوٹ ہوگی, اور یہ پانی جو ان کو دیا جائے گا اس چشمے سے دیا جائے گا جس کا نام اللہ تعالیٰ نے سلسبیل رکھا ہے, وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا, اس جنت میں انہیں پینے کے لیے وہ شربت دی جائے گی جس میں کس کی ملاوٹ ہوگی, زنجبیل سونٹ کی ملاوٹ ہوگی. وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا عَيْنًا فِيهَا تُسَمَّى سَلْسَبِيلًا, اور یہ ملاوٹ جو زنجبیل اور سوٹ کی ان کو مل رہی ہے کہاں سے آئے گی, اس چشمے سے ہے جس کا نام اللہ تعالیٰ نے سلسبیل رکھا ہے. اور کبھی
उन्हें पीने की जो चीज़ दी जाएगी उसमें काफूर की मिलावट होगी। चुनांचे अल्लाह तबारक व ताला अपने ख़ास मुकर्रब बंदों से मुतालिक फरमाता है, इन्नल अबरार यशरबून मिन कासिन काना मिजाजुहा काफूरा, गोया कि उसमें जो है काफूर की मिलावट हुई और कुछ लोग खुसूसी अल्लाह ताला की उस नेमत के मुस्तहिक ठहरेंगे कि अल्लाह तबारक व ताला उन्हें पीने के लिए जो शरबत देगा उसमें तस्नीम नामी चश्मे की मिलावट होगी। व मिजाजुहू मिन तस्नीमिन ऐन यशरबु बिहल मुकर्रबून, अल्लाह ताला के ख़ास ख़ास मुकर्रब बंदे जो हैं अंबिया हैं सिद्दीकीन हैं शुहदा हैं उनके लिए अल्लाह ताला ने जो चश्मा रखा है तस्नीम, इस चश्मे से मिला करके आम जन्नतियों को दिया जाएगा। वहाँ जन्नतियों को अल्लाह तबारक व ताला शराब भी देगा, लेकिन वो शराब इस दुनिया की शराब के तरीके से ना तो उसमें बदबू होगी, ना ही उसमें करवाहट होगी और ना ही उसे पी करके लोग बेहोश और बदमस्त हो जाएंगे, बल्कि पीने के बाद एक अजीब सी लज्जत महसूस होगी। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, व अनहारिम मिन खमरिन लज्जतिल लिशारिबीन, और जन्नतियों को मुत्तकियों को उन दरियाओं से पीने के लिए दिया जाएगा जो दरिया शराब की है, और वो शराब क्या होगी, लज्जतिल लिशारिबीन, पीने वालों के लिए उसमें लज्जत महसूस होगी। एक और जगह अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, युताफु अलैहिम बिकासिम मिन मईनिन बैदा लज्जतिल लिशारिबीन, उनके ऊपर दौर चलेगा। अल्लाह तबारक व ताला ने जो छोटे छोटे बच्चे उसके अंदर रखे होंगे वो बच्चे जाम का दौर लेकर के चलाएंगे, जो मिकासिम मिन मईन जो नहायत ही साफ शफाफ चश्मे से होगा, पीने में उसमें लज्जत होगी, बैदा साफ शफाफ होगी, लज्जतिल लिशारिबीन, पीने वालों को उसमें लज्जत मिलेगी, ला फीहा गौलुन वला हुम अनहा युनजफून, ना तो उसके अंदर कोई बदमदगी होगी और ना ही पी करके वो लोग बहकेंगे। तो कहने का मतलब है कि अहले जन्नत को अल्लाह ताला अपने ख़ास मेहरबानी से उनके लिए मुख्तलिफ किस्म के खाने और पीने की चीज़ें शरबत अता फरमाएगा, और इन खानों को और पीने की चीज़ों को शरबतों को पेश करने के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने वहाँ पर कुछ मासूम और ख़ूबसूरत बच्चे रखे होंगे। वो बच्चे ख़ास इसी काम के लिए अल्लाह तबारक व ताला पैदा फरमाएगा, और वो भी बच्चे हो सकते हैं जो इस दुनिया में नाबालिगी के वक्त में उनका इंतकाल हो गया। तो चुनांचे अल्लाह ताला फरमाता है, यतूफ़ु अलैहिम विल्दानुम मुखल्लदूना बि अकवाबिन व अबारीका व कासिम मिन मईन ला युसद्दउना अनहा वला युनज़फून, यतूफ़ु अलैहिम विल्दानुम मुखल्लदून, उनके ऊपर ऐसे बच्चे जो हमेशा रहने वाले हैं वो उनके ऊपर उनका दौर करेंगे, उनके ऊपर प्याले लेकर के दौर चलाएंगे, भी अकवाबिन वो प्याला लिए होंगे, अबारीक और वो लोटे और केतलियां लिए होंगे, वकासिम मिन मईन और जारी खूबसूरत बेहतरीन भरा हुआ वो प्याला लिए होंगे, ला युसद्दउन अनहा, ना तो उसके पीने के बाद उनके सर में दर्द पैदा होगा और ना ही वो उसकी वजह से नशे में आएंगे। अब एक बात यहाँ पर और जिक्र करने की है कि अहले जन्नत को जन्नत में सबसे पहले क्या चीज़ खाने को मिलेगी। सबसे पहली चीज़ जो खाने को मिलने वाली है जन्नत में, वो अल्लाह तबारक व तआला ने एक रोटी रखी है और एक सालन रखा है। वो रोटी क्या होगी, वो रोटी ये दुनिया है, ये ज़मीन है, अल्लाह तबारक व ताला इसे रोटी की शक्ल दे देगा और सालन के तौर पर अल्लाह तबारक व ताला उस मछली को जिसे नून कहा गया है उसका जो कलेजा होता है, कलेजी जो होती है उससे अलग हट करके छोटी सी चीज़ जिसे अरबी में जायदा कहते हैं वो चीज़ होगी,
और उससे 70,000 आदमी खाएंगे। ज़रा देखें वो मछली कितनी बड़ी होगी। ये वो पहली चीज़ होगी जो जन्नतियों को मिलेगी। चुनांचे सही बुखारी और सही मुस्लिम में हज़रत अबू सईद खुदरी से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तकूनुल अर्दु यौमल क़ियामति खुब्ज़तन वाहिदा, ये ज़मीन अल्लाह तबारक व तआला के हाथ में क़ियामत के दिन एक रोटी की शक्ल होगी। ऐसी रोटी अल्लाह ताला ऐसे ही उसे उल्टे पलटेगा जैसे रोटी पकाने वाला उसे कभी एक हाथ में और कभी दूसरे हाथ में लेता है, और सबसे पहले अल्लाह तबारक व ताला इसे जन्नतियों की मेहमान नवाजी के तौर पर उसको रखेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हदीस बयान फरमाई, जैसे कि अबू सईद बयान फरमाते हैं कि एक यहूदी आता है और कहता है, बारक रहमान अलैक या अबुल कासिम, ए अबुल कासिम अल्लाह ताला आपके ऊपर बरकत नाजिल फरमाए, ये बताइए क्या मैं आपको वो चीज़ ना बताऊं कि जन्नत में जन्नतियों को या क़यामत के दिन अहले जन्नत को सबसे पहले उनकी मेहमान नवाजी के तौर पर अल्लाह ताला क्या अता फरमाएगा। तो आपने फरमाया ज़रूर बतलाओ, तो उसने कहा, तकूनुल अर्द खुब्ज़तन वाहिदा, गोया कि ये बात जिस तरीके से हमारी शरीयत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात अल्लाह ताला ने बताई है, ये चीज़ गोया तौरात में या मूसा अलैहिस्सलाम की भी शरीयत में थी। तो उसने कहा कि ज़मीन एक रोटी की शक्ल बना दी जाएगी, तो अल्लाह तबारक व ताला उसे सबसे पहले मोमिनों की मेहमान नवाजी के तौर पर देगा, जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाया था। फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराने लगे और आपने फरमाया, क्या तुम्हें मैं ना बताऊँ कि उस वक्त रोटी के साथ खाने के लिए सालन की ज़रूरत पड़ती है, एदाम की ज़रूरत पड़ती है, वो खाना क्या होगा। तो आप सल बयान फरमाया कि बालामुन व नूनुन, बालाम होगा और नून होगा। हमने कहा, अय अल्लाह के रसूल बालाम और नून क्या है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सौरुन व नून, यानी बैल होगा और नून और मछली होगी। तो अर्ज करने का मकसद यह है कि अल्लाह तबारक व ताला जन्नतियों को खाना देगा और यह उनका पहला खाना होगा। अब यहाँ पर एक चीज़ काबिले ज़िक्र है कि इस दुनिया में जब हम खाते और पीते हैं तो हमें फजलात को निकालने के लिए कज़ाए हाजत की भी ज़रूरत पड़ती है। जन्नती जन्नत में हर चीज़ खाएंगे तो आखिर उन्हें जब कज़ाए हाजत की ज़रूरत होगी तब क्या होगा। इस सिलसिले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से ये पता चलता है कि उस खाने की वजह से जो जन्नत में खाना खाएंगे उसकी वजह से वहाँ जो शरबत पिएंगे उसकी वजह से ना उन्हें कज़ाए हाजत की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही उस खाने की वजह से उनको बलगम की शिकायत होगी। चुनांचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस जो सही बुखारी और सही मुस्लिम में है, हज़रत अबू हुरैरा बयान फरमाते हैं, अव्वल ज़ुमरतिन तलजुल जन्ना, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि पहला गिरोह जो जन्नत में दाखिल होगा उनकी सूरतें 14वीं रात के चाँद के तरीके से होंगी, सूरत अल कमर लैलत अल बद्र, वो लोग वहाँ पर थूकेंगे नहीं, वो लोग वहाँ पर बलगम नहीं निकालेंगे, वला यतगवतून, और कज़ाए हाजत भी नहीं करेंगे। अब सवाल ये है कि जब वो उन्हें कज़ाए हाजत वो नहीं करेंगे तो इस खाने के आसार कहाँ जाएंगे। उससे मुतालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला उन्हें डकार उन्हें आएगी, इस डकार के अंदर एक अजीब खुशबू होगी और उसकी वजह से वो पेट के अंदर जो भारीपन यानी खाने के बाद या फजलात के जमा होने के बाद जो एहसास होता है वो सारा का सारा ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद वो लोग अल्लाह तबारक व ताला की तस्बीहात पढ़ना शुरू करेंगे। चुनांचे सही मुस्लिम में हज़रत जाबिर इब्ने अब्दुल्ला की रवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अहले जन्नत खाएँगे और पिएंगे लेकिन ना तो थूकेंगे, ना तो पेशाब करेंगे, ना ही कज़ाए हाजत के लिए जाएंगे, ना उन्हें बलगम निकलेगा। तो लोगों ने कहा फिर उसका खाना क्या होगा। आपने फरमाया, जुशाउन व रशहुन
करहिल मिस्क, अल्लाह तबारक व ताला पसीना उनके जिस्म से निकालेगा वो आथार ख़त्म हो जाएंगे, अल्लाह ताला के हुक्म से डिकार आएगी, उसमें खुशबू होगी मुश तरीके से, और इस तरीके से उनका मामला ख़त्म हो जाएगा। इसकी वाज़ह दलील वो भी है, कहते ज़ैद इब्ने अरकम बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल खिदमत में एक यहूदी आता है और कहता है कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बताइए, आप लोग ये कहते हैं कि जन्नती खाएंगे और पिएंगे, जन्नती खाएंगे और पिएंगे, तो उसके आसार क्या होंगे? आपने बयान फरमाया, अल्लाह की कसम, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, उनमें से एक आदमी जो है, एक मोमिन आदमी, उसे खाने की, पीने की और शहवत पूरी करने की अल्लाह ताला जो कुव्वत अदा फरमाएगा, वो इस दुनिया में गोया कि 100 आदमियों को मिली हुई है। तो उसने कहा, अच्छा जब आदमी वो खाएगा और पिएगा तो उसकी ज़रूरत कैसे पूरी होगी? तो आपने बयान फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला उनका पसीना निकालेगा और पसीने की वजह से उनका पेट बिल्कुल बराबर हो जाएगा। तो अर्द करने का मकसद है कि अहले जन्नत खाएं और पिएंगे। जन्नत की नेमतों से एक नेमत यह भी है कि इस दुनिया में जो कोई भी शख्स है वो खाता है पीता है तो उसे बर्तन की ज़रूरत पड़ती है, बल्कि हम और आप देखें कुछ लोग ऐसे बर्तन को सेट के तौर पर ले करके घरों में सजा लेते हैं जिसकी कोई ज़रूरत भी नहीं होती। उसका मतलब क्या है कि मुख्तलिफ किस्म के रंग बिरंगे छोटे बड़े बर्तन इंसान के घर के लिए जीनत हैं। तो अल्लाह तबारक व ताला बंदों की इस ख्वाहिशात से भी उन्हें महरूम नहीं करेगा, चुनांचे अल्लाह तबारक व ताला जन्नत में जन्नतियों को खाने के लिए बर्तन भी अता फरमाएगा। और वो बर्तन किस चीज़ के होंगे? सोने और चांदी के होंगे। इसीलिए अल्लाह तबारक व ताला ने इस दुनिया में मोमिन के लिए सोने और चांदी के बर्तनों में खाने और पीने से मना फरमाया है, बल्कि आपने बयान फरमाया कि जो शख्स सोने और चांदी के बर्तन में इस दुनिया में खाएगा, अल्लाह तबारक व ताला उसके पेट में गोया की आग भर देगा। तो इस दुनिया में हमारे लिए सोने और चांदी का बर्तन इस्तेमाल करना जायज़ नहीं है, उसके एवज में अल्लाह तबारक व ताला अपने मोमिन बंदों को जन्नत में सोने और चांदी के बर्तन अता फरमाएगा। चुनांचे अल्लाह तबारक व ताला का इरशाद है, युताफ अलैहिम बिसहाफ मिन ज़हबिन व अकवाब व फीहा मा तश्तहीहिल अनफुस व तलज़्ज़ुल अय्युन व अंतुम फीहा खालिदून। युताफ अलैहिम, उनके ऊपर दौर चलेगा, किस चीज़ का? बेसिहाफ मिन ज़हबिन, सोने की तश्तरियाँ होगी, व अकवाब, और सोने के प्याले होंगे, व फीहा मा तश्तहीहिल अनफुस, और इन जन्नत के अंदर उन्हें हर वो चीज़ मिलेगी जिसकी ख्वाहिश उनका नफ्स करेगा और उनकी आँख जिससे लज्जत महसूस करेगी। और अल्लाह ताला फरमाएगा, व अंतुम फीहा खालिदून, उसमें तू हमेशा हमेशा रहोगे। एक और जगह अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, व युताफ़ु अलैहिम बिआनियतिन मिन फिज़्ज़तिन व अकवाबिन कानत क़वारीरा। गोया पहली आयत में सोने का जिक्र था, इसमें चांदी का जिक्र है। व युताफ़ु अलैहिम बिआनियतिन मिन फिज़्ज़ा, उनके ऊपर चांदी के बर्तनों का दौर चलेगा। व अकवाबिन कानत क़वारीरा, और ऐसे कूब ऐसे प्याले होंगे जो शीशे के होंगे, और वो शीशे इस दुनिया के आम शीशों के तरीके से नहीं है बल्कि क़वारीरा मिन फ़िज़्ज़ा। वो शीशे किस चीज़ के होंगे? चांदी के होंगे। तो अर्ज करने का मकसद यह है कि अल्लाह तबारक व ताला जन्नतियों को जन्नत में जो बर्तन अता फरमाएगा वो बर्तन सोने और चांदी के होंगे। अब जाहिर बात है, एक इंसान है, एक मोमिन है, जब जन्नत में जाएगा तो जन्नत में वो बरहना नहीं रहेगा, उसे लिबास की ज़रूरत पड़ेगी। अब सवाल यह है कि अल्लाह तबारक व ताला जन्नतियों को
जन्नत में लिबास किस किस्म का अता करेगा, ये चीज़ भी जन्नत के ऊपर ईमान लाने में दाखिल है। चुनांचे अल्लाह तबारक व ताला जन्नतियों को वहाँ रेशम के लिबास अता फरमाएगा। इसीलिए एक मोमिन मर्द के लिए इस दुनिया के अंदर रेशम पहनना हलाल नहीं है, बल्कि उसके लिए हराम है। अब अगर कोई इस हद को तोड़ता है, उससे आगे बढ़ता है और रेशम पहनता है इस दुनिया में, तो अल्लाह तबारक व ताला अगर उसे जन्नत में भी दाखिल किया तो जन्नत में अल्लाह ताला उसे इस नेमत से महरूम करेगा। इसी तरीके से जन्नतियों को जो लिबास पहनाया जाएगा, जन्नतियों को लिबास जिन धागों से बुना जाएगा, वो धागे सोने के होंगे, मोतियों के होंगे, और उन्हें जो जेवर दिया जाएगा वो जेवर भी अल्लाह तबारक व ताला सोने और चांदी के देगा। चुनांचे अल्लाह तबारक ताला इरशाद फरमाता है, युहल्लौन फीहा मिन असावर मिन ज़हब वलुलुआ वलिबासुहुम फीहा हरीर। युहल्लौन फीहा, उन्हें जेवर पहनाया जाएगा। किस चीज का जेवर? सोने का और मोतियों का जेवर पहनाया जाएगा। वलिबासुहुम फीहा हरीर, और उनका लिबास जो जन्नत में दिया जाएगा वो सोने का होगा। एक और जगह अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है, युहल्लौन फीहा मिन असावर मिन ज़हबिन वयलबसून थियाबन खुदरम मिन सुंदसिन व इस्तबरक। रेशम की मुख्तलिफ किस्में हुआ करती हैं, इस्तबरक है ये आला आला किस्म के हुआ करती हैं, तो अल्लाह तबारक व ताला सुंदुस है, इस्तबरक है, इस किस्म के लिबास जो खुसूसन हरे रंग के होंगे, अल्लाह तबारक व ताला मोमिनों को पहनने के लिए वहाँ पर अता फरमाएगा। अल्लाह तबारक व ताला की इस नेमत के बारे में ये चीज़ तो हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए कि ये सोने के उन्हें जेवर मिलेंगे, चांदियों के जेवर मिलेंगे, मोतियाँ मिलेंगी, रेशम के लिबास मिलेंगे, लेकिन ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए कि ये चीज़ जो मिलने वाली है वो दुनिया के लिबास के तरीके या दुनिया के सोने के मानिंद नहीं होगा, दुनिया के रेशम के मानिंद नहीं होगा, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला उसकी जो कीमत रखेगा, उसकी जो अहमियत रखेगा, वो बड़ी अजीम होगी। एक हदीस यहाँ पर काबिले जिक्र है जो सही बुखारी और सही मुस्लिम में हज़रत बरा इब्ने आज़िब से मरवी है। इसी एक हदीस से अंदाज़ा लगा लीजिए कि अल्लाह तबारक व ताला मोमिनों को जो लिबास देगा उसकी अहमियत कितनी होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक कपड़ा ले आया गया और रेशम का कपड़ा ले आया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे जब सहाबे कराम के सामने पेश किया तो सहाबे कराम उसके मुलायम इस कदर था और इस कदर खूबसूरत था, उसे देख करके बड़ा ताज्जुब करने लगे कि इस कदर मुलायम है और देखने में ऐसा खुश मंजर है, और ताज्जुब जब करने लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम इसके ऊपर ताज्जुब कर रहे हो, लमनादिलो साद इब्ने मुआदिन फिल जन्नति अफ़ज़लु मिन हादा। साद इब्ने मुआद को एक दस्ती, एक छोटा सा रुमाल जो अल्लाह तबारक व ताला जन्नत में देगा, वो इस रेशम से जिसे देख करके तुम लोग ताज्जुब कर रहे हो, ऐसा महसूस था कि इसको तुमने देखा नहीं है, इससे कई गुना बेहतर है। बल्कि एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इमरातुम मिन निसाइल जन्ना, अगर जन्नत की औरतों में से एक औरत, जो औरतें जन्नत में जाएंगी अल्लाह ताला उन्हें किस कदर हुस्न अता फरमाएगा, या जन्नत में जो हूरें होंगी अल्लाह ताला उन्हें जिस कदर खूबसूरत रखा होगा, और ये बात शायद आगे आए, ये बात ध्यान में रहनी चाहिए कि ये जो औरतें मोमिना औरतें हमारी बहनें जन्नत में जाएंगी, अल्लाह ताला उन्हें वो खूबसूरती अता फरमाएगा जो खूबसूरती जन्नत में हूरों को हासिल नहीं है, यानी इस कदर वो खूबसूरत होंगी तो अल्लाह तबारक व ताला जन्नतियों की औरतों को बड़ी खूबसूरत बना देगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर जन्नती औरतों में से एक औरत अहले ज़मीन की तरफ देख दे, बस अपना गोया की ज़मीन तरफ उसका रुख हो जाए, तो उसकी खुशबू से पूरी रूए ज़मीन भर जाएगी,
और अगर वो उस तरफ देख ले तो सूरज की रोशनी गोया मात पड़ जाएगी। उसके बाद आसमान बयान फरमाया कि आसमान और जमीन के दरमियान ये जो कुछ इतना है, ये खूबसूरत है, ये सारी चीजें जो अच्छी चीजें जमीन और आसमान की हैं, उस औरत के सर के ऊपर ये जो दुपट्टा है, एक दुपट्टा जन्नती औरत के सर पर जो होगा, उसे अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया और दुनिया की सारी चीजों से अल्लाह ताला ने उसे बेहतर बनाया है। जन्नतियों के लिबास का जिक्र चल रहा है तो एक बात का और जिक्र होना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला वहां पर जन्नत में कुछ लोगों को नवाजेगा। वो किस तरह नवाजेगा कि बहुत से लोगों को अल्लाह तबारक व ताला जन्नत में ताज पहनाएगा। यह हर एक को हासिल नहीं होगा, लिबास हर एक को मिलेंगे लेकिन ताज हर एक को हासिल नहीं रहेगा। अल्लाह तबारक व ताला जन्नतियों को ताज पहनाएगा और वो कौन कौन से लोग हैं, मिसाल के तौर पर शहीद है और दूसरे लोग हैं, वो कौन कौन से लोग हैं जिन्हें ताज पहनाया जाएगा, ये बात थोड़ी सी तवील है जिसे हम आपके सामने अगली मजलिस के लिए रखते हैं। तब तक के लिए ये उम्मीद करते हुए हम आपसे रुख्सत होते हैं कि हम और आप जन्नत में ले जाने वाले जो आमाल हैं उसके लिए हम तैयारी ज़रूर करते रहेंगे। अल्लाह ताला हम में से हर शख्स को जन्नत का वारिस बनाए। अगली मजलिस तक के लिए आपसे इजाज़त चाहते हैं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।